तो हेलो हेलो भाई लोग, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है चौकड़ा से की एक और नई वीडियो पर। सो गाइस, आज इस वीडियो में तुम्हारे भाई तुम लोगों को ड्रैगन वुडपेकर एंड एसकेएस से शॉर्ट रेंज में और लॉन्ग रेंज में वन टैप हेडशॉट मारना सिखाने वाला है। ठीक है। सो गाइस, इस तीनों गन से आप लोग दो तरीकों से वन टैप हेडशॉट मार पाओगे। एक है इस तरह से, इसको बोलते हैं बिग हेड। ठीक है। और आप लोग इस तरह से भी मार पाओगे, इसको बोलते हैं स्पीड हेड। एंड अभी मैं आप लोगों को कुछ टिप्स समझाने वाला हूँ जिससे आप इजीली बंदे को वन टैप हेडशॉट मार सकते हो। ठीक है। और गाइस, इस वीडियो के बैकग्राउंड में जो भी क्लिप होगा ना, उसमें कैरेक्टर के नाम में एडम होगा और गन में कोई भी स्किन नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे बंदे बोलते हैं कैरेक्टर कॉम्बिनेशन और गन स्किन अच्छा होने से अच्छा हेडशॉट लगता है, लेकिन वो लोग गलत है और उसके आंसर आपकी स्किन में है। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। गाइस, सबसे पहले हमारा स्टेप नंबर 1 होगा एनिमी को स्टेबल करना। एनिमी स्टेबल होगा तभी आप उसको वन टैप हेडशॉट लगा सकते हो। ठीक है। सो गाइस, एनिमी को स्टेबल करने के लिए मैं यहाँ पर एक क्लिप दे रखा हूँ। देखो, मैं यहाँ पर अपने कवर से निकल के बंदे को लालच दे रहा हूँ ताकि बंदा बाहर निकल के मुझे फायर करे, और बंदे जब मुझे फायर करेगा उसी वक्त बंदा 0.5 सेकंड के लिए स्टेबल हो जाएगा। बस उसी वक्त आपको आपके जॉयस्टिक को बिना टच किए आपके फायर बटन को सीधा ऊपर की तरफ ड्रैग करना है और बंदे को हेडशॉट लग जाएगा। ठीक है। सो गाइस, यहाँ पर हमारे फर्स्ट टिप्स खत्म होता है। और 2 नंबर टिप्स में जाने से पहले आपकी भाई की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दो। गाइस, वीडियो को शेयर भी कर देना अपने एक दोस्त के साथ, इससे आपके भाई की थोड़ी बहुत हेल्प भी हो जाएगा, इससे अपने चैनल की रीच भी डाउन नहीं होगा। इस वीडियो को शेयर भी कर देना। तो गाइस, हमारे 2 नंबर टिप्स पर बात करेंगे एम लॉक एंड जैक टेक्निक की। ठीक है। बहुत सारे बंदे का यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि आपने एम को कब वेट करे और कब रेड करे। ठीक है भाई लोग, मैं आप लोगों को बोल दूं, एनिमी जब आपके लॉन्ग रेंज में होगा तब आपके एम को लॉक करने के लिए आपका जो एम है, मतलब आपका जो क्रॉसहेयर है, उसके बाद ऐसे रेड कर देना है। देन आप अगर ड्रैगनअप और वुडपेकर ले रखे हो तो आपको धीरे से जैक करना है। आप अगर लॉन्ग रेंज बंदे को जोर से रेड करोगे तो आपके कान से जो चॉकलेट बाहर निकलेगा वो एनिमी की कान की बाजू से चला जाएगा, तो आपको धीरे से जैक करना है। और शॉर्ट रेंज बंदे के लिए आपके एम को वाइट रखना है। अब अगर शॉर्ट रेंज में आपने एम को रेड रखोगे तो आपका हेडशॉट नहीं लगेगा, तो आपको वाइट रखना है। और आपके फायर बटन को थोड़ा सा नीचे करके जिस तरह बंदा है उसी तरह आपको जैक करना है। देन आपको स्विच बटन पर क्लिक करके स्पिन करना है। आप रोटेशन ट्रैक का इस्तेमाल नहीं कर सकते इन दोनों गन से, बट आप एसकेएस पर रोटेशन ट्रैक का इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि एसकेएस का एक्यूरेसी ज्यादा है इसलिए। और आपको लॉन्ग रेंज पर भी एसकेएस से जोर से चेक करना पड़ता है, नहीं तो आपका सिर्फ बॉडी शॉट ही लगेगा। ठीक है। मतलब आपको शॉर्ट रेंज पर आपके फायर बटन को अप एंड डाउन चेक करना है और लॉन्ग रेंज पर सीधा चेक करना है। और एसकेएस का तो पता है रोटेशन ट्रैक का इस्तेमाल करना है। चलो गाइस, वीडियो आपको अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्त के साथ वीडियो को शेयर कर दो। और आप लोगों को किस चीज का ट्यूटोरियल चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में बोलिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे। टेक केयर एंड बाय बाय।